हेलो गाइस, वेलकम बैक टू मार्स फिल्म्स। कैसे हो आप सब लोग? होपफुली सब बढ़िया हो गया। अभी मैं ऐसा सोच रहा था कि जो मैं वीडियो डालने वाला था वो भी नहीं डालूँगा, क्योंकि मैं नहीं चाहता कि किसी को हेट देना चाहता हूँ, ना किसी को सपोर्ट देना चाहता हूँ, कुछ भी नहीं। इसलिए मैं चुप रहना ही पसंद करूँगा, क्योंकि अगर बोलूँगा तो बवाल खड़ा हो जाएगा और मुझे बवाल में पढ़ना नहीं है। कई टाइम से मैं दूर ही रहता हूँ, इसके लिए मैंने सब कुछ छोड़ दिया है और अपना खुद का स्टार्ट किया है। तो अभी फ़िलहाल मैं अपना काम पे और पैसे कमाने में फ़ोकस करने वाला हूँ। तो वीडियो ऐसे ही आते रहेंगे। तो वीडियो को प्लीज़ लाइक कर देना। चैनल पे नए नए आ रहे हो तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर देना। आपके लिए तो फ्री है, लेकिन हमें बहुत ही ज़्यादा मोटिवेशन मिलता है इसके लिए। और 1 मिनट का टाइम लगता है, 1 मिनट क्या, 1 सेकंड का टाइम लगता है। नीचे लिंक पे नीचे क्लिक करके आप लाइक भी कर सकते हो और सब्सक्राइब भी कर सकते हो। ठीक है गाइस, आज के वीडियो में इतना ही। वीडियो अच्छा लगा है तो लाइक कर देना, चैनल पर नए हो तो जल्दी से जल्दी सब्सक्राइब कर दो। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। टिल देन गुड बाय।